मनुष्य का श्रेय कविता। मनुष्य के श्रेय कविता के कवि है रामधारी सिंह दिनकर, जो कि गुरुक्षेत्र से लिया गया एक कविता है जिसमें रामधारी सिंह दिनकर लिखते हैं मनुष्य का श्रेय। रसवंती भू के मनुष्य का श्रेय या नहीं विज्ञान विद्या बुद्धि या अग्नय विश्वदाहक मृत्युवाहक सृष्टि के संताप भात्रपद पर अंध्र बढ़ते ज्ञान का विश्राप वर्मित प्रज्ञ के कुतुब ये इंद्रजाल विचित्र श्रेय मनुष्य के न आविष्कार या पवित्र। सावधान मनुष्य, यदि विज्ञान है तलवार तो इसे दे फेंक तचकर मो स्मृति के पार। हो चुका है शीत है तू शिशु अभी अज्ञान, फूल काटो कि तुझे कुछ भी नहीं पहचान। खेल सकता है तू नहीं ले हाथ में तलवार, काट लेगी अंग तीखी है बड़ी यह धार। रसवंती भू के मनुष्य का श्रेय नहीं यह विज्ञान कटु अग्नि, श्रेय उसके प्राण में बहती प्रणय की वायु। मानव के हेतु अर्पित मानव की आयु, श्रेय उसका आंसुओं की धार। श्रेय उसके भाग्य बिना के अधीर पुकार, दिव्य बाहों के जगत में जागरण का ज्ञान। मानव का श्रेय आत्मा के किरण अभियान, यर्जन अर्पण आत्मसुख की त्याग। श्रेय मानव का तपस्या में दहकती आग, बुद्धि मंथन से भी निगत श्रेय व नवीनित। जो करे नर के हृदय में स्किंत सभ्य और पुनीत, श्रेय व मनुष्य का वरदान हो सुर्लभ सबको सहज जिसका रुधिर अवधान। श्रेय व नर बुद्धि का शिव रूप आविष्कार, ढो सके जिसके प्रकृति सबको सुखों के पार। मनुष्य का श्रम के अपाय की प्रथा रुक जाए, सुख समृद्धि विद्यमान में नर की प्रकृति झुक जाए। श्रेय होगा मनुष्य की समता विधायक ज्ञान, इसने सचित न्याय पर नव विश्व का निर्माण। एक नर में अन्य का निशक दृढ़ विश्वास, धर्मदीप मनुष्य का उजागर नया इतिहास। अमर शोषण हास में भी रुद्रवरी के हीन, पृष्ठ जिसकी एक भी होगा न दिव्य मलिन। मनुष्य का इतिहास जो होगा सुधामय कोश, छलकता होगा सभी नर के यहाँ संतोष। युद्ध की ज्वार भांति से युक्त जबकि होगा सत्य में वसुंधरा सुधा से युक्त। श्रेय होगा सृष्टि विकसित मनुष्य का वह काल, जब नहीं होगा धारा नर के रुधिर से लाल। श्रेय होगा धर्म की आलोक व निबंध, मनुष्य जोड़ेगा मनुष्य जब उचित संबंध। सभ्य में वह रश्मि स्किंद उदार, जब अब खिलेगा कब खिलेगा विश्व में भगवान। सब सुकोमल ज्योति में अभियत हो सरल होगी जली सुखी के प्राण। यह कविता रामधारी सिंह दिनकर द्वारा रचित मनुष्य का श्रेय कविता है, जो कि एक गुरुक्षेत्र का एक अंग है, जो कि मनुष्य का श्रेय नाम से रामधारी सिंह दिनकर ने यह कविता लिखी है।